असलकुम कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे और खुश होंगे तो आज हम बात करेंगे कोई इंसान आपको दिन रात कैसे याद कर सकता है आज मैं आपको नफसियाती कुछ असूल बताऊँगी जिन पर आप अमल करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि कोई भी शख़्स जो है वो आपको दिन रात याद करेगा सबसे पहली बात हमें लगता है कि शायद हम अगर किसी से हर टम रबते में रहेंगे ना किसी से बात करते रहेंगे तो ही वो हमारी कदर करेगा अगर हम उससे थोड़ा सा फ़ासला रखेंगे डिस्टेंस रखेंगे तो शायद वो हमें भूल जाएगा कभी कभी कहते हैं ना कि आप किसी रिलेशन में होते हो ना तो चाहे वो आपका पार्टनर है चाहे कोई भी शख्स है आपको उसे कुछ टाइम के लिए फ़्री छोड़ देना चाहिए उसे स्पेस देनी चाहिए हर टाइम आप किसी के सर पे सवार रहेंगे ना तो अगले इंसान को ना सफ़ोकेशन महसूस होती है उसे लगता है कि उसका दम घुट रहा है क्योंकि अगर एक रिश्ते में उसे हर टाइम की पाबंदी लगेगी उसे लगेगा कि मेरी अपनी ख़ुद की तो कोई ज़ात है ही कोई नहीं मैं ट्वेंटी फोर आवर्स इसके साथ बात बात करता रहा एक इंसान को अपने लिए भी स्पेस चाहिए होती है कभी वो थक जाता है काम का बर्डन ज़्यादा होता है कभी वो वैसे मेंटली टोर पर इतना टायर्ड होता है कि उसका किसी से भी बात करने को दिल नहीं करता लेकिन अगला इंसान अगर उसके पीछे पड़ा रहेगा बार बार मैसेजेस कॉल्स और फिर जब वो आपके मैसेजेस या कॉल का जवाब नहीं देता तो आप गुस्सा करना शुरू कर देते हैं आपको लगता है कि आप इस तरह हटअप उसके पीछे पड़े रहेंगे इस तरह मुसलसल उसे कॉल या मैसेज करते रहेंगे तो क्या वो आपका ख्याल करेगा आपसे मोहब्बत करेगा या आपको याद करेगा ऐसा कभी भी नहीं होने वाला अगले इंसान को थोड़ा सा खुद को मिस करने का टाइम भी देना चाहिए कि वो आपको थोड़ा सा मिस करे लेकिन जब आप हर टाइम अवेलेबल रहेंगे तो वो कैसे आपको मिस करेगा आपको याद कैसे करेगा याद तो इंसान उस चीज़ को करता है ना कि उसे दूर होती है जब कोई चीज़ हमारे पास अवेलेबल नहीं होती हमसे दूर होती है तो हमें उसकी याद आती है ना और हमें उसकी अहमियत का अंदाज़ा होता है जब तक वो हमारे पास होती है तो ना तो हमें उसकी वैल्यू का उस तरह अंदाज़ा होता है ना वो चीज़ हमें याद आती है तो दूसरे इंसान को ख़ुद को मिस करने का थोड़ा सा टाइम देना चाहिए आपको ना कि उसके सर के ऊपर सवार होगे इस तरह इरीटेट हो जाएगा आपके बार बार कॉल या मैसेजेस करने से फिर अगर आप गुस्सा करेंगे तो इससे वो और ज़्यादा चिड़ जाएगा और तीसरा कि वो आपको फिर याद भी नहीं करेगा जब आप हर टाइम उसके पास मौजूद होंगे और ये तो फिर एक तरह की इनसिक्योरिटी होगी ना आपको उसके बारे में कि अगर मतलब है कि वो इंसान आपसे थोड़ा सा दूर होगा तो शायद वो दूर ही हो जाएगा वैसे भी अगर इस तरह की इनसिक्योरिटीज है तो वो रिश्ता तो वैसे भी आपका मतलब है कि इतना स्ट्रॉग नहीं है जिसमें ऑलरेडी इनसिक्योरिटीज़ है और आपको लगते लगता है कि वो इंसान अगर मुझसे दूर हुआ या मेरा उसे रबता ख़त्म हुआ थोड़े टाइम के लिए तो वो इंसान कहीं और लग जाएगा तो फिर ऐसी जगह पर तो वैसे भी रहने का फ़ायदा कोई नहीं होता जहाँ पर इतनी सारी इनसेटीज़ होती हैं तो वहाँ पर तो वैसे भी आपको अगर इस तरह की हरकतें करेंगे तो आपकी वैल्यू और ही कम हो जाएगी तो उसे फ्री छोड़ दें अगर वो चीज़ या वो शख्स आपका होगा तो वो ज़रूर आपके पास आएगा और अगर वो नहीं आपका होगा तो चाहे आप उसे जितना मर्ज़ी बांध के रख लें जितना मर्ज़ी उसके साथ चिपके रहें कुछ भी कर लें वो आपको याद नहीं करेगा तो अगर आप चाहते हैं कि कोई इंसान आपको मिस करे आपकी अहमियत को समझे तो उसे थोड़ी सी स्पेस दें हर टाइम उसके पीछे ना पड़े रहें दूसरी बात वो ये कि किसी भी रिश्ते को निभाने के लिए ना आपको अपनी अन् को ख़त्म करना पड़ता है जिस इंसान में अन्ना हो अकड़ हो गरूर हो वो इंसान मेरे हिसाब से रिश्ते नहीं निभा सकता जो इंसान की मैं है ना वो मैं उसे कहीं का भी नहीं छोड़ती वो मैं है जो उसे आगे नहीं बढ़ने देती वो मैं है जो उसे तरक्की नहीं करने देती इंसान की जो मैं है जो उसे रिश्ता निभाने नहीं देती जब उसे लगता है ना कि मैं परफेक्ट हूँ मेरा सीखने का मतलब ख़त्म हो गया है जो मैं कह रहा हूँ जो मैं कर रहा हूँ जो मैं बोल रहा हूँ वह सब राइट है बस मैं ही ठीक हूँ बाकी सब इंसान जो है वो गलत है जिसने अपनी गर्दन को ऐसे सरिए की तरह अकड़ाया होता है ना अपनी अना की वजह से और अपनी अकड़ और वरूर की वजह से जो किसी इंसान को इंसान नहीं समझता किसी दूसरे इंसान को वैल्यू नहीं देता उसे एक या एक छोटे से कीड़े की तरह समझता है वो इंसान कभी रिश्ते नहीं निभा सकता उस इंसान को कौन याद करेगा जिसे हर हाँ टाइम अपनी अना प्यारी होगी जो बात बात पर अपना आप जिताएगा जो बात बात पर लड़ेगा गुस्सा करेगा तो अगर आप अना वाले हैं चाहे वो मर्द है या वो औरत है तो उस रिश्ते में कौन इंसान आपको याद करेगा इंसान तो हमेशा अच्छे लोगों को याद करते ना जो उनसे अच्छे से बिहेव करते हैं अच्छे से रहते हैं अगर आप में अना होगी तो आप जो है ना रिश्तों को नहीं निभा सकते तो आपको अपनी अना को अपने गरूर को और अपनी अकड़ को एक साइड पे करना होगा अच्छे तरीके से रहें पोलाइटली इन अगले इंसान से बिहेव करें रिस्पेक्ट दें उसे उसकी वैल्यू करें उसकी फीलिंग्स इमोशंस को समझें तो अगला इंसान आपको याद करेगा तीसरी बात वो ये कि एबसेंट हो जाए थोड़े टाइम के लिए अगर आप दोनों के दरमियान एक इमोशनल बॉन्डिंग है ना एक अच्छी बॉन्डिंग है एक अच्छी इमोशनल अटैचमेंट है एक दूसरे के साथ तो फिर आप यकीन करें कि वो इंसान कहीं कहीं भी नहीं जाएगा आपको छोड़ के आपको बस यकीन होना चाहिए कि हाँ आपने उस पर जो एफर्ट लगाई है या जो उस पर टाइम आप दे रहे हैं जो अपनी मेहनत उस पर कर रहे हैं या जिस इंसान की इतनी केयर कर रहे हैं अफेक्शन शो करवा रहे हैं तो क्या आप लोगों की एक बॉन्डिंग क्रिएट हो रही है क्या कोई इमोशनल अटैचमेंट्स है क्या कोई फ़ीलिंग्स हैं एक दूसरे के लिए क्या मोहब्बत है अगर ये सब कुछ रिश्ते में होंगी तो वो इंसान आपको कभी भी छोड़ के नहीं जाएगा बल्कि जब कभी उसे किसी भी जगह पे आपकी ज़रूरत होगी वो हमेशा आपको ही याद करेगा आपको ही अहमियत देगा लेकिन जो इनसेरिटीज़ आपकी है आपको उन्हें अपने दिल से निकालना पड़ेगा और हर टाइम उसके सर पर सवार नहीं रहना होगा उसे थोड़ी सी स्पेस देनी होगी थोड़ा पीछे हटना होगा एबसेंट होना होगा कभी कभी किसी दिन बात ही ना की उसे थोड़ा सा स्किप कर दिया ये कभी एक घंटा बात करते हैं तो पाँच दस मिनट बात करके आपने कोई बहाना बना दिया कि मेरा फलाना काम है मैं उसमें बिज़ी हूँ तो इस तरह करके आप दूर हो गए तो इस तरह जो है ना कभी कभार एबसेंट हो जाना ज़्यादा ज़रूरी होता है बजाय ये कि हर टाइम आप प्रेजेंट रहें इस तरह आपकी वैल्यू भी बढ़ती है और अगला इंसान आपको मिस भी करता है लास्ट पॉइंट वो ये कि अगर कभी उससे बात करते हुए आपको लगेगा ना कि कन्वर्सेशन अब बोरिंग हो रही है तो बजाय ये कि वो कॉल को एंड करें आपको पहले कॉल को एंड कर देना चाहिए कि मुझे फ़लाना काम है मैं कहीं बिजी हूँ बजाय ये कि वो आपकी बातों से या किसी भी वजह से वो बोर हो जाए उसे लगे कि इससे बात करके तो मुझे बोरियत महसूस होती है तो ऐसा आपने नहीं करना फ़ौर से अपने कन्वर्सेशन को एंड कर देना है हाँ और अगर वो कभी फ़ोन नहीं उठाता आपसे बात नहीं करता या किसी काम में बिज़ी होने की वजह से लेट रिप्लाई करता है तो आपने उसे लड़ना झगड़ना नहीं है रिलैक्स रहना है कोई रिएक्शन शो नहीं करवाना आपने अब लोग क्या करते हैं कि अगर कोई उन्हें टाइम नहीं दे रहा उन्हें इग्नोर कर रहा है या उनका दिल टूटा हुआ है कहीं से दुखी दिल है तो वो जी फेसबुक पर व्हाट्सएप पर अपने ऐसे स्टेटस अपडेट करने लग जाते हैं अपलोड करने लग जाते हैं कि दुखी दिल के साथ कोई शायरी भेज रहे हैं कोई ऐसे अकवाल भेज रहे हैं कभी कोई ऐसी बात भेज रहे हैं इस तरह की बातें करके अगले इंसान को पता चलता है कि आप उसे मिस कर रहे हैं और आपको दुख हुआ है उसके बिहेवियर की वजह से इस तरह आपने नहीं करना आपने बिल्कुल रिलैक्स करना है रेस्ट करना है चिल करना है अपनी लाइफ में मगन और खुश रहना है बल्कि इस तरह की पोस्ट लगानी है कि उसे अंदाज़ा हो कि हाँ ये इंसान मेरे बगैर भी खुश रह सकता है या मेरी इस इंसान की लाइफ में इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है अगर मैं इसे अहमियत दे दूँगा तो ठीक है अगर नहीं भी दूँगा तो भी मेरे बगैर भी सकेले की लाइफ बहुत अच्छी गुजारी है जब ये वाला इंप्रेशन आपका जाएगा ना उस इंसान की तरफ तो ये आपकी पर्सनैलिटी को स्ट्रॉन्ग बनाएगा आपका स्ट्रॉन्ग बनाएगा हमेशा एक इंसान उसी इंसान को पसंद करता रहे जो कि अपनी लाइफ में खुश होता है कॉन्फिडेंट होता है तो इस तरह वो इंसान जो है आपको और ज़्यादा याद करेगा उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कोई गिरे पड़े इंसान नहीं आप एक हाई वैल्यूड पर्सन है कि जो के अपने आप में खुश रहना जानते हैं जिन्हें किसी दूसरे के होने या ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता तो ये मेरी कुछ बातें हैं कुछ पॉइंट्स हैं जिन पर आपने अमल करना है तो मुझे उम्मीद है कि वो इंसान आपकी वैल्यू भी करेगा और आपको याद भी करेगा और आपके ही पीछे आएगा तो मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिएगा दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे अपना ख्याल रखिएगा खुश रहिएगा अल्लाह हाफ